तो आपका मेरे YouTube चैनल DRX मेडमार्क में स्वागत है। मैं आज आपको झंडू कफ सिरप के बारे में बताना चाहूँगा। ये एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है, झंडू कंपनी का है और बेस्ट रिजल्ट है। इसमें तुलसी, जस्टी, सुनिष्टी, मधु, पिपरमेंट, तायका, पीपली, हरीडा, लवंगा आदि इंग्रेडिएंट्स मिले हुए हैं। कृपया करके इसे एक बार यूज करके देखिए, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट है इसमें।